सोबतपुर से मोहम्मद नवाज तहीम के मुताबिक जिला सोबतपुर में सैलाब और बारिशों ने हर तरफ तबाही मचा दी, तो वहीं जिला इंतजामिया भी मुकम्मल तौर पर मुतहरिक है। मुख्तलिफ केनाल सिम नालों की हिफाजती काम समेत मुतासरीन में राशन और दीगर सामान की फराहमी का सिलसिला जारी है। जिला सोबतपुर में हालिया बारिशों की स्पेल और शगाफों ने बड़े पैमाने पर तबाही मचा दी। ऐसे में जिला इंतजामिया सोबतपुर ने सैलाब मुतासरीन की बहाली के इक़दाम शुरू कर दिए हैं। मुख्तलिफ इलाकों के मुतासरीन में राशन, टेंट और दीगर सामान की फराहमी शुरू कर दी गई है। डिप्टी कमिश्नर फरीदा तरीन की खुसूसी हिदायत की रोशनी में असिस्टेंट कमिश्नर सैफुद्दीन खोसा ने रात गए मुख्तलिफ इलाकों का दौरा किया। सिम शाखों में पानी की सूरत हाल का जायजा लिया, जबकि इस मौका पर उनका कहना था कि जिला इंतजामिया सैलाब मुतासरीन को किसी सूरत तनहा नहीं छोड़ा। शुरू दिन से मुतासरीन को फौरी रिलीफ का काम शुरू कर दिया गया। बारिशों के पानी के अखराज के बायस मुख्तलिफ नालों में पानी का दबाव है, इसलिए खुद जाकर निगरानी कर रहे हैं ताकि मजीद किसी भी नुकसान से अवाम को बचाया जा सके।